अस्सलामुअलैकुम, मैं दिलकश निगार आपको अपने चैनल दिलकश ब्यूटी में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह पाक की रहमत से बिल्कुल खैरियत से होंगे। खांसी बेचैन कर देने वाला मर्ज है। खांसी इंसान का बुरा हाल कर देती है। सर में दर्द हो जाता है, आंखों और नाक से पानी बहता है, गले में खराश हो जाती है। आमतौर पर फेफड़ों में मसले की वजह से खांसी होती है। खांसी में डॉक्टरी अद्वियात से भी आराम नहीं आता, इसीलिए आज मैं आपको शदीद खांसी का एक बेहतरीन इलाज बता रही हूँ। 8 कुदरती अज्जा पर मुश्तमिल ये नुस्खा शदीद खांसी होने की सूरत में निहायत मौसर है। इससे पहले कि मैं आपको खांसी खत्म करने वाले इस अमेजिंग नुस्खे के इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताऊं, आप प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। नीचे लगे रेड सब्सक्राइब बटन को दबा दें और इसके साथ लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी डेली न्यू वीडियो सबसे पहले मिल सके। और खांसी खत्म करने वाले इस नुस्खे के अज्जा में शामिल हैं, आपने लेना है ऑलिव ऑयल यानी जैतून का तेल, आपने लेनी है दालचीनी, आपने लेनी है सफेद मिर्च, आपने लेनी है अदरक, लहसुन, आपने लेनी है खालिस हल्दी और आपने लेना है शहद। इसके साथ ही आपने लेना है 1 अदद लीमू। इस नुस्खे को बनाने का तरीका यह है कि आप शीशे या प्लास्टिक की एक साफ प्याली ले लें, धाती बर्तन आपने नहीं लेना, और इसमें आप तकरीबन 3 चम्मच जैतून के तेल के डाल दें। अगर आपके पास खालिस जैतून का तेल मौजूद हो तो बेस्ट है, वरना किसी कंपनी का भी यूज कर सकते हैं। जैतून का तेल विटामिन ए, डी, ओमेगा 3 और 6 से भरपूर होता है। इसमें बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं। इसकी तासीर गर्म होती है। और अब हम इसमें अपना नेक्स्ट इंग्रेडिएंट डालेंगे जो कि है शहद। आपने शहद का तकरीबन 1 चम्मच इसमें डालना है। शहद भी अगर आपके पास खालिस मौजूद हो तो बेस्ट है, वरना किसी कंपनी का यूज कर लें, लेकिन अच्छी कंपनी का यूज करें। शहद विटामिन्स, मादनियात और ग्लूकोज से भरपूर होता है। ये दिल और कोलेस्ट्रॉल के अमराज में निहायत मुफीद है। शहद की 6 इकसाम होती हैं और ये तमाम इकसाम इंसानी जिस्म के लिए बहुत ज्यादा फायदे रखती हैं। और अब हम इसमें शामिल करेंगे लीमू का रस। आप 1 लीमू को 2 हिस्सों में काट लें और 1 हिस्से का रस प्याली में निचोड़ दें। अक्सर लोगों का कहना है कि खांसी में लीमू का इस्तेमाल इसे मजीद बढ़ा देता है। सिर्फ लीमू का रस अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो वो बिलाशुबा नुकसानदेह है। शहद और जैतून के तेल के साथ इसकी तासीर बदल जाती है। लीमू में कैल्शियम, पोटेशियम, फास्फोरस, विटामिन सी और सिट्रिक एसिड मौजूद होते हैं। और अब हम इसमें दालचीनी पाउडर शामिल करेंगे। दालचीनी को ग्राइंडर में डालकर मैंने ग्राइंड कर लिया था, इसका पाउडर बन गया। आपने तकरीबन आधा छोटा चम्मच दालचीनी पाउडर का प्याली में डालना है। दालचीनी पाउडर में जरासीम कुछ खुसूसियात मौजूद होती हैं। ये गले और मुंह के अमराज में निहायत मुफीद है। और अब हम इसमें शामिल करेंगे हल्दी। याद रहे कि आपने खालिस हल्दी लेनी है, बाजारी हल्दी नहीं लेनी। हल्दी की तकरीबन 2 चुटकी आप प्याली में डाल दें। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल खसूसियात मौजूद होती हैं। ये हड्डियों, जोड़ों और पट्ठों के अमराज में निहायत मुफीद है। और अब हम इसमें शामिल करेंगे अदरक का रस। अदरक को धोकर छीले बगैर जूसर में डालकर जूस निकाल लें और इसका 1 चम्मच आपने प्याली में डाल देना है। अदरक की तासीर गर्म होती है। ये दीहबादी का खात्मा करती है और जिस्म को मुख्तलिफ इकसाम के दर्द से निजात दिलाती है। और अब हम इसमें डालेंगे लहसुन का पेस्ट। आपने तकरीबन आधा छोटा चम्मच लहसुन के पेस्ट का प्याली में डालना है। लहसुन की तासीर गर्म होती है। ये दिल की शरियानों को खोलता है। इसमें नमकियात विटामिन ए, बी, सी, डी, ई और एच वाफिर मिकदार में मौजूद होते हैं। और अब आप इसमें तकरीबन 2 से 3 अदद पिसी हुई सफेद मिर्च पाउडर डाल दें। 2 से 3 अदद सफेद मिर्च लेकर उनको कूट लें या पीस लें और उनका पाउडर प्याली में डाल दें। सफेद मिर्च आपको हकीम की दुकान से इजीली मिल जाएगी। इसकी कीमत भी ज्यादा नहीं है, सिर्फ 10 या 20 रुपए की मिल जाएगी। इसकी तासीर बेहद गर्म होती है। ये पुराने नज़ले जुकाम और खांसी में बेहद मुफीद है।
और अब चम्मच की मदद से ये तमाम अज्जा अच्छी तरह मिक्स करें और इस प्याली पर ढक्कन ढांपकर तकरीबन 2 दिन के लिए किसी जगह रख दें। ये देखिए हमारा इंतहाई कारआमद नुस्खा अब तैयार है। याद रहे कि आपने इस प्याली को ढांपकर फ्रिज में नहीं रखना, बाहर ही रखना है, किसी रूम में रख दें या किचन में रख दें। इस नुस्खे का तरीका इस्तेमाल यह है कि शदीद खांसी से परेशान मर्द और खवातीन, लड़के और लड़कियां इस मिक्सचर का 1 चम्मच रोजाना रात को खाएं। 3 दिन तक खाना है। शदीद से शदीद खांसी भी दिनों में खत्म हो जाएगी। ये नुस्खा बच्चों के लिए नहीं है। साथ ही ये भी एहतियात करें कि खट्टी मीठी चीजें ना खाएं, दूध ना पिएं, उससे रेशा बनता है। अचार और दही का इस्तेमाल भी ना करें। चावल बिल्कुल ना खाएं क्योंकि परहेज इलाज से बेहतर है। ये नुस्खा इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह ताला आपकी खांसी चंद ही दिनों में खत्म हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और अपने तमाम फ्रेंड्स, जानने वालों और रिश्तेदारों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। एक अच्छा सा कमेंट भी जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।